નમસ્કાર મિત્રો સ્વાગત છે આપ સર્વનું તમારી પોતાની યુટ્યુબ ચેનલ વિદ્યાશાળામાં ધોરણ આઠના હિન્દી સ્વ અધ્યન પોથી ભાગ નંબર સાતના પાઠ નંબર સાત હાર કી જીત તેમનું સંપૂર્ણ સોલ્યુશન આપણે આ વિડીયોની અંદર જોઈશું તેમની સ્વ અધ્યયન પોથીનું પોસ્ટર પણ અહીં આપેલ છે જે તમે અહીં જોઈ શકો છો તેમાં અહીં આપેલો છે તમને સારાંશ તે પણ તમે અહીં જોઈ શકો છો प्रश्न एक असही विकल्प के सामने चौरस बॉक्स में खरा का निशान कीजिए नंबर एक बाबा भारती संध्या के समय क्या करते थे घोड़े पर चढ़कर आठ दस मील चक्कर लगाते थे नंबर बे खड़गी से इलाके के लोग कांपते थे क्योंकि वह एक कुख्यात डाकू था नंबर बे घोड़े की चाल देखकर खड़ग सिंह के हृदय पर सांप लौट गया क्योंकि घोड़ा वेग से उड़ने लगता था नंबर चार बाबा को रात को नींद नहीं आती थी क्योंकि उन्हें खड़ग सिंह का डर लगने लगा था नंबर पाँच रात्रि के अंधकार में खड़ग सिंह बाबा भारती के मंदिर में पहुंचा क्योंकि सुल्तान को वापस मंदिर छोड़ना चाहता था नंबर छः खड़ग सिंह ने घोड़े को वापस लौटा दिया क्योंकि खड़ग सिंह का हृदय परिवर्तन हो गया था प्रश्न एक अनिम्नलिखित वाक्य किसने किससे कहा है लिखिए नंबर एक विचित्र जानवर है देख देखोगे तो प्रसन्न हो जाओगे बाबा भारती ने खड़ग सिंह से, से कहा नंबर बे बहुत दिनों से अभिलाषा भी आज उपस्थित हो सका हूँ खड़ग सिंह बाबा भारती से कहता है नंबर त्रन बाबा जी मैं यहाँ घोड़ा आपके पास न रहने दूंगा खड़ग सिंह बाबा भारती से कहता है नंबर चार क्या कहना जो एक बार उसे देख ले लिखता है उसके हृदय पर छवि अंकित हो जाती है खड़ग सिंह बाबा भारती से कहता है नंबर पाँच केवल एक प्रार्थना करता हूँ उसे अस्वीकार न करना नहीं तो मेरा दिल टूट जाएगा खड़ग सिंह बाबा भारती से कहता है प्रश्न एक का दिए गए शब्दों की सहायता से रिक्त स्थान पर यह नंबर एक खड़ग सिंह इस इलाके का खालजग्या डाकू था कुख्यात नंबर बी अपनी वस्तु के प्रशंसा दूसरों के मुख से सुनने के लिए उनका आर्द्र खालजग्या हो गया था अधि नंबर त्रंबा बाबा जी आगना कीजिए मैं आपका खालजग्या हो केवल यहाँ घोड़ा न दूंगा दास नंबर चार और धीरे-धीरे खालजग्या के पाठक पर पहुंचा अस्तबल नंबर पांच अब कोई खाली जगह की सहायता से मुंह नहीं मोड़ेगा गरीबों प्रश्न बे प्रश्नों के उत्तर एक दो वाक्यों में लिखिए नंबर एक खड़ग सिंह बाबा भारती के पास क्यों आया खडक सिंह बाबा भारती के घोड़े को देखने की इच्छा से उनके पास आया नंबर बाबा भारती किस बात से डर गए थे खडक सिंह ने बाबा भारती से कहा था कि वह सुल्तान को उनके पास नहीं रहने देगा खडक सिंह की इसी धमकी से बाबा भारती डर गए थे नंबर त्रम सुल्तान पर सवार खड़क सिंह ने बाबा भारती से क्या कहा सुल्तान पर सवार खड़क सिंह ने बाबा भारती से कहा कि अब यह घोड़ा मैं आपको न दूंगा नंबर चार बाबा भारती अपना समय कैसे बिताते थे बाबा भारती भगवान का भजन करते थे भगवान के भजन से जो समय बचता उसे वे घोड़े की सेवा में लगाते थे संध्या समय वे सुल्तान पर सवार होकर आठ दस मील का चक्कर काटते थे इस प्रकार बाबा भारती अपना समय बिताते थे प्रश्न बे ब प्रश्नों के उत्तर लिखिए नंबर एक बाबा भारती को किसका डर लगने लगा क्योंकि क्यों तो तमनो जवाब अल नंबर बी इस घटना को किसी के सामने प्रकट न करना ऐसा बाबा भारती ने क्यों कहा तो तेमनों जवाब यही अपेल छे नंबर तरह खड़क सिंह का हृदय परिवर्तन क्यों हुआ नंबर चार अब कोई गरीबों की सहायता से मुंह नहीं मोड़ेगा ऐसा बाबा भारती ने क्यों कहा उत्तर नंबर त्रन सिंह ने सुल्तान को कैसे प्राप्त किया नंबर चार यदि बाबा भारती की जगह आप होते हैं, तो क्या करते प्रश्न नंबर तर टिप्पणी लिखी है नंबर एक बाबा भारती की महानता तो तमो जवाब अँ आप नंबर बे बाबा भारती के घोड़े सुल्तान का वर्णन प्रश्न तरण निम्नलिखित शब्दों के समानार्थी शब्द देखकर उदाहरण के अनुसार वाक्य में प्रयोग कीजिए नंबर एक कीर्ति प्रस, कीर्ति प्रसिद्धि उसकी प्रसिद्धि दूर दूर तक फैली हुई है नंबर बे नेक की इच्छाएं दूसरों के साथ अच्छाई से पेश आना ही सही रास्ता है नंबर तीन विश्व में हैरानी जब उसने जीत हासिल की तो सभी लोग हैरानी में पड़ गए नंबर चार द्रोणा नफरत उसने अपने दुश्मन से गहरी नफरत रखी थी नंबर पाँच अभिलाषा आकांक्षा मेरी आकांक्षा है कि मैं हमेशा सच्चाई के रास्ते पर चलूं नंबर प्रयोजन उद्देश्य उसका उद्देश्य समाज में सकारात्मक बदलाव लाना था प्रश्न चार ब निम्नलिखित मुहावरे का अर्थ देखकर वाक्य में प्रयोग कीजिए नंबर एक लट्टू होना मुग्ध होना लोग के लाल के जादू पर लट्टू हो जाते थे नंबर बे फूला न समाना बहुत प्रसन्न होना लोगों के मुंह से बाटे की प्रशंसा सुनकर माँ आप फूली न समाए नंबर तीन आंख नीचे होना शर्मिंदा होना जब उसने सबके सामने झूठ बोला तो उसकी आंखें नीचे हो गई नंबर चार फूट फूट कर रोना अत्यंधिक दुख में रोना अपनी माँ को खाने के बाद वह फूट फूट कर रोया नंबर पाँच सांप लौटना अत्यंधिक तड़प में होना। घोड़े की चाल देखकर उसके हृदय पर सांप गया। का दिए गए शब्दों के अर्थ से शब्द पहली पूर्ण कीजिए जो तुम्हें पूर्ण करीने आपेल छे प्रश्नचार दिए गए शब्दों के विलम्ब शब्द लिखकर उनका वाक्य में प्रयोग कीजिए नंबर एक सुंदर असुंदर कुरूप उनके नौकर का चेहरा असुंदर था नंबर बे जमीन आसमान नीला आसमान देखकर यात्री खुश हो गए नंबर तर संध्या उषा उषा की लाली माँ दर्शनीय थी नंबर चार गरीब अमीर वह जमींदार बहुत अमीर था नंबर पाँच विश्वास अविश्वास सेठानी को नौकर पर अविश्वास था नंबर छः कुख्यात प्रसिद्ध वह कुख्यात अपराधी कई सालों तक पुलिस की पकड़ से बाहर था नंबर सात निर्धन गरीब गांव में बहुत से निर्धन लोग हैं नंबर आठ प्रशंसा निंदा उसकी मेहनत और ईमानदारी की प्रशंसा सभी ने की नंबर नौ करुणा उसके चेहरे पर करुणा की भावना थी नंबर दस सार्थक निरर्थक उसके विचारों में हमेशा कुछ सार्थक होता है प्रश्न पांच निम्नलिखित वाक्यों में से विशेषण छाट उनका वाक्य में प्रयोग कीजिए नंबर एक कहते हैं देखने में वह बड़ा सुंदर है सुंदर मुंबई सुंदर शहर है नंबर बे परंतु ऐसा नंबर बे परंतु ऐसा बाका घोड़ा उसकी आँखों से कभी न गुजरा था बाका ऐसा बाका जवान मैंने कभी नहीं देखा नंबर त्रन बाबा भारती ने ठंडे जल से स्नान किया ठंडे हमने गंगा नदी के ठंडे जल में स्नान किया नंबर चार अपने प्यारे घोड़े से लिपट कर रोने लगे प्यारे पिताजी अपने प्यारे बेटे से लिपट कर रोने लगे नंबर पांच बाबा भारती प्रसिद्ध साधु थे प्रसिद्ध सचिन तेंदुलकर प्रसिद्ध खिलाड़ी है नंबर सासी बच्चे ने रेलगाड़ी को रोककर सभी यात्रियों की जान बचा ली साहसी साहसी बच्चों ने अपनी बहादुरी से कई लोगों की जान बचाई नंबर स्वामी भक्त घोड़े ने उनकी जान बचा ली स्वामी भक्त वह स्वामी भक्त था और हमेशा अपने मालिक की सेवा करता था नंबर रमेश ने लीटर घी लिया दो उसने दो किलो आलू खरीदे प्रश्न छे गए शब्दों में प्रत्यय जोड़कर शब्द बनाइए मुखवत्ता एक मौखिक मनुष्यवत्तात्व मनुष्यत्व भूत वत्ता एक भौतिक मम वत्ता तो ममत्व समाज वत्ता एक सामाजिक सम वत्ता तो समत्व तो, व्यवहार वत्ता एक व्यवहारिक नीति वत्ता एक नैतिक स्वभाव वत्ता एक स्वाभाविक नगर वत्ता एक नागरिक अर्थ वत्ता एक आर्थिक उद्योग वत्ता एक औद्योगिक प्रश्न जवाब दिए गए शब्दों में उपसर्ग जोड़कर नए शब्द बनाइए नंबर एक પ્રતિવત્તા દિન પ્રતિદિન નિર્વત્તા આરાધ નિરાધાર નિર્વત્તા મૂલ નિર્મૂલ પ્રતિવત્તા કુલ પ્રતિકૂલ નિર્વત્તા જલ નિર્જળ નિર્વત્તા દોષ નિર્દોષ પ્રશ્ન સાથ નિમ્નલિખિત કો કોપટકળ પ્રશ્ન કે ઉત્તર લખ્યે અહીં જે પરિચદ છે જે વાંચી તમારે આ રીતના તમારા પ્રશ્નોના જવાબ અહીં લખીને આપેલા છે તમારે લખવાના રહેશે જે તમે અહીં જોઈ શકો છો प्रश्न 7 एक दिन बादशाह अकबर ने अपने दरबारियों से पूछा बताओ दुनिया में सबसे अधिक शक्तिशाली कौन है दरबारियों का जवाब क्या होगा और बिरबल ने क्या कहा होगा कहानी आगे बढ़ाओ कहानी लखी लिए जो कहानी अहीं तुमने लिखी अने आपेली छे जे तुम्हें अहीं જોઈ શકો છો अने तुम्हें तुम्हारा पुस्तक में पण सारा अक्षरे लिखि શકો છો તો વિદ્યાર્થી મિત્રો ફરી આપણે મળશું છે બીજા વિષયની નવી સ્વ અધ્યયન પોથીના સંપૂર્ણ સોલ્યુશન સાથે આ વિડીયોની લિંક તમે તમારા મિત્રો દોસ્તોની જરૂરથી શેર કરજો જેથી તે લોકોને પણ આ સોલ્યુશનનો લાભ મળી રહે